इंसान और जानवरों के बीच दोस्ती और इमोशंस के आपने तमाम किस्से सुने और देखे होंगे। आपको बता दें, गाजियाबाद के इंद्रपुरम इलाके के निवासी और उनकी बिल्ली का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। वायरल हो रहे वीडियो में साफ पता चल रहा है कि महिला दरवाजे पर खड़े होकर अपनी पालतू बिल्ली को बुलाती है और दरवाजा खोलने की गुहार लगाती है। मजेदार बात यह है कि बिल्ली तुरंत अपनी मालिक की बात सुनकर आती है और साथ ही दरवाजे पर चढ़ती है और एकदम इंसानों की तरह दरवाजा खोलती है।